क्या हाल है शीरी बेगम का? तो नई दवाई लें फिर। अगर खांसी का नुस्खा फौरन काम ना करे तो ज़्यादा इंतजार नहीं करना चाहिए, बदल दें उसको। हाँ, रीमैक्स ली है? अच्छा ठीक है, ठीक है। तो और देखते हैं कौन कौन सी ले चुकी हैं। फास्फोरस ली थी? फास्फोरस तो नहीं, फर्स्ट कम ली। फास्फोरस ली मैंने ली। जी जी फास्फोरस और ब्राउनियम 30 में जी जी ऑल्टरनेट करें। बेहतर जी। अगर इसे फर्क ना पड़े तो फिर हेपर सेल्फ ली है। जी वाटर सेल्फ और आर्सेनिक और एपिकार्प मिलाट ली थी। मैं सोच रहा हूँ कि वो बाजू हजम भी खांसी होती है ये जी उसमें टिटाट वगैरह या डिपेंड करता है कौन सी। सर आप लंग्स की नुकते निगाह से फास्फोरस और ब्राउनिया ऑल्टरनेटिव दें। बेहतर जी। हाँ? बेहतर जी। और शाम तक रिपोर्ट करें। बेहतर जी।